मेरा नाम सम्यक है, मैं बालाघाट से हूँ और मुझे एक प्रॉब्लम थी स्नोफिलिया नाम की, जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा छींक आती थी, एलर्जी थी और मैं उससे बहुत परेशान था। तो मैंने होम्यो में अपना इलाज करवाया, देन मुझे कोई इफ़ेक्ट नहीं समझ में आया। फिर पापा के थ्रू मुझे ये कीयंग प्रोवाइड की गई, जिससे मुझे आफ्टर 15 डेज़ पूरी छींक की प्रॉब्लम्स जो है धीरे धीरे कम होती गई। और फिर मैं पिछले 4 महीनों से कंटिन्यू कीयंग ले रहा हूँ। सो थैंक यू कीयंग।